अगर आप या आपके घर में कोई इस तरह खर्राटे लेता है तो ये 3 एक्सरसाइजेस नोट करें। सोने से पहले अपनी टंग को बाहर निकालकर 20 से 30 बार अंदर बाहर करें। ये एक्सरसाइज आपके गले की मसल्स को मजबूत बनाने में मदद करती है, जिससे सोते वक्त एयर फ्लो ब्लॉक नहीं होता और खर्राटे कम होते हैं। नाक से सांस लें और मुंह से छोड़ें। इस टेक्निक से नाक के रास्ते साफ होते हैं और एयर फ्लो स्मूथ बनते हैं, जिससे वाइब्रेशन और खर्राटे कम होते हैं। राइट नॉस्ट्रिल से इनहेल करें और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करें। ये एक्सरसाइज नाक की रुकावट दूर करती है, जिससे सोते वक्त ब्लॉकेज नहीं होती और सांस लेना आसान हो जाता है। ये तीनों एक्सरसाइजेस सिर्फ नींद की क्वालिटी को इम्प्रूव नहीं करती, बल्कि ओवरऑल रेस्पिरेटरी हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल होती हैं। ये बात अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और फॉलो करें अपोलो स्पेक्ट्रा को फॉर एक्शनेबल हेल्थ टिप्स।